नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी राजेश कुमार। हमारे YouTube चैनल योगी देसी ज्ञान में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इन दिनों सर्दियों के दिन चल रहे हैं और सर्दियों के दिनों में जुकाम और खांसी होना आम बात है। आज हम आपको बताएंगे अमरूद का एक रामबाण उपाय, जिससे पुरानी से पुरानी खांसी को भी आप जड़ से ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक हरा अमरूद लेना है। हरा अमरूद इसलिए क्योंकि ज़्यादा पका अमरूद होने से उसमें कीड़े वगैरह हो सकते हैं। आपको एक हरा अमरूद लेना है और इसको चूल्हे या गैस की आग पर अच्छे से सेकना है। दोस्तों, हमने अमरूद को चूल्हे की आंच में सेकने के लिए डाल दिया है। इसको घुमा घुमा के चारों तरफ से अच्छे से सेकना है। हाँ, इतना भी नहीं सेकना कि अंदर तक जल जाए, बस घुमा घुमा के चारों साइड से इसको अच्छे से सेकना है, जैसा आप देख रहे हैं। जब ये अमरूद चारों तरफ से सिक जाए तो हमें सावधानी से एक कपड़े की मदद से इसको बाहर निकाल लेना है और इसको चारों तरफ से अच्छे से साफ कर लेना है ताकि राख मिट्टी वगैरह ना रहे। उसके बाद चाकू की मदद से हम इसके छिलके को अच्छी तरह उतार लेंगे। धीरे धीरे करके हमें छिलका उतारना है। ध्यान रहे कि अमरूद को ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। इसको हल्का गर्म होने तभी इसको छीलना है ताकि छिलका आसानी से उतर जाए। अब धीरे धीरे करके इसके सारे छिलके को हम उतार लेंगे। ये खाना खाने के बाद आप ये प्रयोग कर सकते हैं। ये प्रयोग करने के बाद आपको 1 घंटे तक कुछ नहीं खाना है। पानी वगैरह भी नहीं पीना है 1 घंटे तक। इसका सारा छिलका उतारने के बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे और चाकू से इसके छोटे छोटे टुकड़े करके हम एक प्लेट में इसको काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। ये आप देख रहे हैं, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े कर लें। छोटे छोटे टुकड़ों के बाद आपको इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक यानी काला नमक डालना है। ये आप देख रहे हैं काला नमक। थोड़ा सा काला नमक इन पर डाल दें। 2-3 दिन ये प्रयोग करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी में आराम हो जाएगा। ध्यान रखें, ये करने के बाद पानी वगैरह 1 घंटे तक नहीं पीना है।